अनुरोध है कि वे अपना अपना स्थान ग्रहण करें। धन्यवाद। भाई ग्लोबल फोर्स मतलब क्या? वह बाहर सिक्योरिटी में। अच्छा सिक्योरिटी में है सर। वंदे भारत एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 6 से चलने के लिए तैयार है। सभी यात्रियों से अनुरोध है कि वे अपना अपना स्थान ग्रहण करें। धन्यवाद। कोई बात नहीं करेंगे यात्रीगण कृपया ध्यान दें। ये बात तो सही है। ये चीज़ सोचने के लिए उसको वहाँ काम किया। दिल्ली से वाराणसी गंगवा कैसे था लेकिन ये चीज़ तो ये हम लोग का चलने के लिए तैयार है। समझ नहीं सभी यात्रियों से अनुरोध है कि वे ध्यान दें। ट्रेन नंबर 0436 नई दिल्ली से वाराणसी वंदे भारत एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 6 से चलने के लिए तैयार है। सभी यात्रियों से अनुरोध है कि वे अपना अपना स्थान धन्यवाद। चलो जय श्री राम। यात्रीगण कृपया जय श्री राम। 0436 नई दिल्ली से वाराणसी प्लेटफॉर्म नंबर 6 से चलने के लिए तैयार है। जी बताओ सलाम जी। बस ये जा रही है, अभी जा रही है, अब स्टार्ट हुई। बाय। 2 घंटे बाद यहाँ से हाँ है वेट कर दीजिए। कोई दिख ही नहीं रहा है। इतने बड़े बड़े लोग हैं, कोई हिला नहीं है, कुछ नहीं है इसमें। यही है ना। बाय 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 बाय। होंगे अभी पीयूष गोयल जी देखिए, वो करते रहिए करते रहिए। बाद में मंगवाड़ी से होते हुए